बॉस साउंडलिक रिवॉल्व प्लस सीरीज सेकंड, एक प्रीमियम ब्लूटूथ स्पीकर जिसमें मिलता है 360 डिग्री साउंड, मतलब हर डायरेक्शन से सेम क्लियरिटी। डिजाइन सॉलिड है, एल्यूमिनियम बॉडी और ऊपर एक लेदर हैंडल मिलता है। इजी टू कैरी एवरीवेयर, वाटर और डस्ट रेजिस्टेंट भी है। तो चाहे आउटडोर हो या पूल साइड, कोई टेंशन नहीं। बैटरी बैकअप भी तगड़ा है, 17 घंटे तक नॉन स्टॉप म्यूजिक। कनेक्टिविटी सिंपल है और वॉइस असिस्टेंट सपोर्ट भी मिलता है। बेस थोड़ा सॉफ्ट लगता है, पार्टी लवर्स को हैवी पंच नहीं मिलेगा। ऐप कंट्रोल लिमिटेड है और प्राइस थोड़ा प्रीमियम साइड पर है। ओवरऑल साउंड क्लियरिटी सुपर है, बॉस के नाम के हिसाब से क्वालिटी मिलती है। पर अगर आपको बजट फ्रेंडली या ज़्यादा बेस वाला ऑप्शन चाहिए तो और ब्रांड्स भी चेक कर सकते हो। बेस्ट डील लिंक डिस्क्रिप्शन में चेक करो।